नमस्ते, गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों। धोरण चार विषय हिंदी, एनी अंदर आपणे पाठ बीजो छे समझी रह्या छीए, बढ़ते कदम। तो आपणे आनो पाठ्यपुस्तक में पाठ पूर्ण कर्यो, आइडियल बुक में स्वाध्यायनो एक प्रश्न जोयो। हवे तमारी आइडियल बुक में અહીંયા આપણે 1-7 પ્રશ્ન આઈડિયલ બુકના કમ્પ્લીટ કર્યા છે। હવે પેજ નંબર 55 પર જુઓ, આઈડિયલ બુકમાં પેજ નંબર 55 પર પ્રશ્ન નંબર 8। ચિત્ર દેખ કર ખાલી જગહ મે, ચિત્ર દેખ કર ખાલી જગહ મે, વહ યા વહ યા વે શબ્દ लिखिए। तो आग आपणे समझी चूक्या छीए के यह छे नजीकनी वस्तु माटे वपराय छे, ज्यारे वह छे दूरनी वस्तु बतावा माटे वपराय छे। वह या वे, तो वहनुं बहुवचन थशे वे, यहनुं बहुवचन थशे ये, अने वहनुं बहुवचन थशे वे। જ્યારે એક કરતાં વધારે વસ્તુ આપેલી હોય ચિત્રમાં ત્યારે વે વપરાશે, જ્યારે એક વસ્તુનું ચિત્ર હશે ત્યારે વહ વપરાય। તો પહેલું ચિત્ર છે તો આંગળી ચીંધે છે, બરાબર। તો કેટલા તાળા છે, તો કે એક, એટલે ત્યાં શું આવશે, તો કે વહ। ચાલો લખો મારી સાથે, વહ, વહ તાલા હે, એટલે કે આ તાળું પહેલું તાળું છે। હવે એની સામે કેટલા તાળા છે, તો કે 1, 2, 3, એકથી વધારે છે એટલે બહુવચન થાય। તો વહનું બહુવચન શું થશે, તો કે વે, વે તાલે હે, પહેલા તાળાઓ છે। હવે બીજું ચિત્ર, વહ બિલ્લી હે, વહ બિલ્લી હે, એક બિલાડી છે એટલા માટે વહ। પછી અહીંયા કેટલી બિલાડી દેખાય છે, તો કે બે, તો અહીંયા આવશે બે બિલિયા હે, બે બિલિયા હે। પછી ત્રીજું, વહ કલમ હે, વહ કલમ હે, એનું બહુવચન થશે વે કલમે હે, કલમ, તો ત્રણ અક્ષરનું જ નામ થયું અહીંયા બહુવચનની અંદર, તો કે કલમે, અને મેની માથે પાછો શું આવે, અનુસ્વાર, અને હની ઉપર પણ શું આવશે, બહુવચનના જો દરેક વાક્ય છે ને તો હની ઉપર અનુસ્વાર આવે છે, જ્યારે એક વચનમાં હની ઉપર ક્યાંય પણ અનુસ્વાર આવતો નથી। હવે ચોથું ચિત્ર, ખાલી જગ્યા ઘડી હે, વહ ઘડી હે, અહીંયા એક કરતાં વધારે છે, બે ઘડિયાળ છે એટલે બે ઘડિયા હે, બે ઘડિયા હે। પછી વહ તોતા હે, વહ તોતા હે, વે તોતે હે, વે તોતે હે, વહ કેલા હે, વહ કેલા હે, વે કેલે હે, વે કેલે હે। ફરીથી એકવાર જોઈ લઈએ, વહ તાલા હે, પહેલું તાળું છે, વે તાલે હે, પેલા તાળાઓ છે। બીજું, વહ બિલ્લી હે, પેલી બિલાડી છે, વે બિલિયા હે, પેલી બિલાડીઓ છે, વહ કલમ હે, તે પેન છે, વે કલમે હે, પેલી પેનો છે, વહ ઘડી હે, વહ ઘડી હે, તે ઘડિયાળ છે, વે ઘડિયા હે,
पेली घड़ियालो छे, वह तोता है, पेलो पोपट छे, वे तोते है, पेला पोपटो छे, वह केला है, वह केला है, पेला केड़ा छे, वे केले है, पेला केड़ाओ छे। हवे प्रश्न नंबर 9, वाक्य पढ़िए और लिखिए। वच्चे शू छे, यह, इस, वह, उस, ये, इन, वे, उन। यह नी साथे शू आवे तो के इस, वह नी साथे शू आवशे उस, ये नी साथे शू आवशे इन, अने वे नी साथे शू आवे तो के उन। यह साथे इस, वह साथे उस, ये नी साथे इन, अने वे नी साथे उन वपराय छे। आगळ जोईए आपणे प्रश्न नंबर 9, वाक्य पढ़िए और लिखिए। वाक्य पढ़िए और लिखिए, तो अहीं छोकरो छे एना हाथ में पुस्तक छे, तो अहीं जे लखेलुं आप्युं ए जोईने लखवानुं छे आपणे। यह अरविंद है, इसके पास किताब है। यह अरविंद है, इसके पास किताब है। आ अरविंद छे, आ अरविंद छे, तेनी पासे पुस्तक छे। आ अरविंद छे, तेनी पासे पुस्तक छे। હવે પેજ નંબર 56 પર જોઈ, યે તિતલિયાં હે, ઇનકે પંખ રંગ બી રંગે હે। ચાલો નીચે લખો, એ તિતલિયાં હે, એ તિતલિયાં હે, ઇનકે પંખ રંગ બી રંગે હે, ઇનકે પંખ રંગ બી રંગે હે। આ પતંગિયા છે, એના એની પાખો છે રંગબેરંગી છે। પછીનું ચિત્ર, વહ કૌવા હે, વહ કૌવા હે, ઉસકા રંગ કાલા હે, ઉસકા રંગ કાલા હે, વહ કૌવા હે, ઉસકા રંગ કાલા હે। પેલો કાગડો છે, તેનો રંગ કાળો છે। યે દો પેડ હે, યે દો પેડ હે, ઉન પર કૌવે બેઠે હે, ઉન પર કૌવે બેઠે હે। ચલો, યે દો પેડ હે એટલે કે આ બે ઝાડ છે, એની ઉપર કાગડા બેઠા છે। પ્રશ્ન નંબર 10, મે હમ તુમ આપ, મે હમ તુમ આપ। પ્રશ્ન 10, વાક્ય પઢીએ ઓર લખીએ। વાક્ય પઢીએ ઓર લખીએ, પહેલું ચિત્ર જો। મેં તુષાર હું, મેં વિદ્યાર્થી હું, મેં સ્કૂલ જાતા હું। મેં તુષાર હું, હોની માથે ચંદ્રબિંદી આવશે, મેં વિદ્યાર્થીની હું, મેં સ્કૂલ જાતા હું। હવે હોની ઉપર ચંદ્રબિંદી આવશે ને છેલ્લે ખડી પાઈ ભૂલતા નહીં। બીજું ચિત્ર, મેં દીપાલી હું, મેં દીપાલી હું, મેં વિદ્યાર્થીની હું, મેં વિદ્યાર્થીની હું।
मैं विद्यार्थिनी हूँ। मैं स्कूल जाती हूँ। मैं दीपाली हूँ। मैं विद्यार्थिनी हूँ। मैं स्कूल जाती हूँ। हनी माथे चंद्रबिंदी। हूँ दीपाली छू। हूँ दीपाली छू। हूँ विद्यार्थिनी छू। हूँ शाळाए जाऊँ छू। हवे पछीनुं चित्र। हम लड़के हैं। हम पढ़ते हैं। हम लड़के हैं। हम पढ़ते हैं। चलो लखो। हम लड़के डनी चटपको आवशे अनुस्वार। हम लड़के हैं। हनी माथे चंद्रबिंदी। हम लड़के हैं। हनी माथे अनुस्वार खड़ी पाए। हम पढ़ते हैं अनुस्वार खड़ी पाए। हम लड़के हैं। हम पढ़ते हैं। चौथू। हम लड़कियां हैं। हम पढ़ती हैं। हम लड़कियां हैं। हम पढ़ती हैं। हम लड़कियां यानी पर चंद्र बिंदी आवशे। हम पढ़ती हैं। छेलू चित्र। तुम विद्यार्थी हो। तुम विद्यार्थी हो। तुम चौथी कक्षा में पढ़ते हो। तुम विद्यार्थी हो। तुम चौथी कक्षा में पढ़ते हो। अबे पेज नंबर 57 पर जोइए। तुम विद्यार्थिनी हो। तुम विद्यार्थिनी हो। तुम चौथी कक्षा में पढ़ती हो। तुम विद्यार्थिनी हो। तुम चौथी कक्षा में पढ़ती हो। पछीनु चित्र। आप किसान है। आप खेती करते हैं। आप किसान है। आप किसान है। आप खेती करते हैं। तू विद्यार्थिनी छो। तू चौथा धोरण मां भणस। पछीना चित्र मां तमे खेडूत छो। आप खेडूत छो। तमे खेती करो छो। हवे छेलू चित्र। आप डॉक्टर है। आप अस्पताल जाते हैं। आप डॉक्टर हैं। आप अस्पताल जाते हैं। आप डॉक्टर हैं। आप अस्पताल जाते हैं। चलो हवे लखो एनो जवाब। तमे आप एटले तमे डॉक्टर छो। तमे हॉस्पिटले दवाखाने जाओ छो। हवे प्रश्न नंबर 19। खाली जगह भरिए। खाली जगह भरिए। तमने अहीं ऑप्शन बाजू में आप्या छे एमांथी साचो जवाब शोधीने लखवानो छे। खाली जगह कली है। वह नीचे तमने अहीं आमांथी अनुस्वार नथी एटले बहुवचन न आवे। पछी खाली जगह बीजू वह कली है। पछी बीजू खाली जगह सड़के है। खाली जगह सड़के है। ये सड़के सड़क नहीं सड़के आयु एटले बहुवचन छे एटले ये सड़के है। त्रीजू खाली जगह बछड़ा है। बछड़ा बछड़े नहीं तो बहुवचन थी जाए अहीं एक ज बछड़ानी वात करवामां आवी। वह
यह बछड़ा है, यह बछड़ा है। चौथों खाली जगह सुनार है, ये सुनार है। वह अथवा तो वे लखवाने माथी वे सुनार है, वे सुनार है। पछी पांचमो खाली जगह मोटरे है, ये एक करता वधारे छे एटले बहुवचन शब्द लेवानो, ये मोटरे है। वह वह प्याला, वह प्याला है। यह इमारत है, अहीं एक वचननी वात छे एटले यह इमारत है। आठमो ये टोपिया है, ये टोपिया, ए टोपिया है। नवमो यह साला है, यह साला है। दसमो वह विमान है, वह वह विमान है। पहला शब्द नीचे न देखाय तो अग्यार ये बाजे है, ये बाजे। वे खाली जगह है, वे पहाड़ वे पहाड़ है। तेरमो यह यात्री, यह यात्री है। वह धोबी है, धोबी, वह धोबी है। वे बगुले है, वे बगुले, वे बगुले है। फरीथी एक बार जोई लईए आपणे, वह कली है, ये सड़के है, यह बछड़ा है, वे सुनार है, ये मोटरे है, वह प्याला है, यह इमारत है, यह इमारत है, ये टोपिया है, यह साला है, वह विमान है, ये बाजे है, वे पहाड़ है, यह यात्री है, वह धोबी है, वे बगुले है। तो विद्यार्थी मित्रों અહીંયા આપણે પ્રશ્ન 11 પૂરો થાય, પ્રશ્ન નંબર 12 મેં કે અંદર કે ઉપર કે નીચે કે પાસ, મેં કે અંદર કે ઉપર કે નીચે કે પાસ,
एना विषे हमें लखवानुं छे। प्रश्न नंबर 12, नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़े और सुंदर अक्षरों में लिखिए। चलो दरेकनुं वाक्य में ध्यान। ए मछलिया है, मछलिया पानी में, मछलिया जार के अंदर है। ए मछलिया है, मछलिया पानी में है, मछलिया जार के अंदर है। तमारे आ सरस अक्षरे जोईने लखवानुं छे नीचे। ये एटले के आ माछलीओ छे। माछलीओ क्यां छे? तो के माछलीओ पाणीमां छे, माछलीओ पाणीनी अंदर छे। बीजुं चित्र, वह किताब है, वह किताब है, किताब मेज पर है, किताब मेज पर है, किताब मेज के ऊपर है। वह किताब है, किताब, वह किताब है, किताब मेज पर है, किताब मेज के ऊपर है, किताब मेज के ऊपर है। वह एटले पहली चोपड़ी छे, पहलू पुस्तक छे, पुस्तक टेबल ऊपर छे, पुस्तक टेबलनी ऊपर छे। तो बाळ मित्रों, अत्यारे आपणे अहींया सुधी राखीए छीए। आपणे प्रश्न नंबर 8, 9, 10, 11 कम्प्लीट कर्यो, 12મો प्रश्न छे अधूरो छे। ए आपणे अहींया सुधी बधाने आइडियल बुकमां कम्प्लीट सारा अक्षरे पूर्ण होवुं जोईए। बाकी होय तो आइडियलनो आगलो विडियो जोई अने लखी नाखजो, बराबर? तो अत्यारे अहींया सुधी राखीए छीए। बाय विद्यार्थी मित्रों।